हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। कैसे आप सभी? आई होप आप सभी ठीक होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे। और अभी बज रहे हैं 6:10। यहाँ पे मैंने पूजा पाठ कर दिया है, देखो मैं लड्डू के ऊपर। और टाइम तो काफ़ी हो चुका है। आज मौसम भी बारिश जैसा, और कल भी बारिश हुई थी। बादल तो है, बारिश होगी नहीं होगी ये तो भगवान के हाथ में है। तो बने रहिए ब्लॉग में। बालों को कंघी कर लेती हूँ, उसके बाद में चाय बनाऊँगी। चाय तो बाद को बनाऊँगी, आज पहले चाय खाऊँगी। अभी हुए थे मैंने ये मूंगफली के दाने और चने और मूंग साबित। ऐसा लगता है दुकान फैली है पीछे हमारे पूरे में। बालों को कंघी कर लेते हैं। सही, बाल बहुत गिरते हैं, टकले हो जाते हैं हम तो। हो गए, हो नहीं जाते, हो गए टकले। तो दोस्तों, बाल तो कंघी कर लिया, अभी खाने जाने हैं चले। उसके बाद पियेंगे चाय। अब पीने जा रहे हैं हम चाय। इधर थोड़ी सी नमकीन है और चाय पी लेते हैं। बने रहिए ब्लॉग में। चाय नाश्ता हो गया अभी हमारा फिनिश। और अब थोड़ी देर आराम करेंगे, लाइव आएंगे, उसके बाद में हम खाना कुछ बनाएंगे। कुछ क्या, शिमला मिर्च की सब्ज़ी बनाएंगे। तो दोस्तों, अभी हमारा सारा काम हो गया। सब्ज़ी और रोटी बन चुकी है। और मैंने मंगाई थी मार्केट से कचौड़ी। कौन कौन खाएगा बताओ मेरे साथ। ये रही खस्ता कचौड़ी। अभी बच चुका है एक, और मैं जा रही हूँ खाना खाने। शिमला मिर्च की सब्ज़ी। और बारिश हो रही है बहुत तेज़। तो अभी मेरा खाना पीना हो चुका है फिर। अभी मेरा कुछ खाने का मन कर रहा मीठा। और मैं क्रीम वाले बिस्किट लाई थी, सारे फिनिश कर दिए थे। एक ही बच्चा ये खाऊंगी अभी मैं। बहुत टेस्टी लगता है मुझे क्रीम वाला बिस्किट। बहुत तेज़ बारिश हो रही है। दिख नहीं रहा, बहुत तेज़ हो रही। दोस्तों, आज पूरा दिन हो गया बारिश होते होते, पूरा दिन है देखो। अब हम स्टीम लेंगे। मुझे बहुत तेज़ जुकाम है, छींके आ रही, सुबह से पहले लेंगे स्टीम। तो दोस्तों, अभी मुझे बहुत तेज़ से जुकाम हुआ है और मैं लेने जा रही हूँ स्टीम। सुबह से मुझे बहुत छींके आ रही थी, तेज़ से, बहुत ज़्यादा तेज़। तो मैंने लगभग 1 लीटर गर्म पानी किया, और पानी में मैंने डाली थोड़ी सी विक्स। और विक्स की मैं यहाँ पे ले रही हूँ स्टीम। भाप से बहुत ज़्यादा परेशान थी सुबह से, और स्टीम वाले कैप्सूल तो थे नहीं जिससे मैं ले लेती, और विक्स थी मेरे पास, विक्स लगा रही थी। तो विक्स से मैंने यहाँ पे स्टीम ली है। और बहुत तेज़ छींकें आ रही थी, लगातार छींकें आ रही थी। स्टीम लेते हुए भी बहुत छींकें आई, और इससे काफ़ी रिलीफ मिला मुझे। अगर आप लोगों को भी कभी ऐसी प्रॉब्लम होती है, छींकें आती हैं, तो आप इस तरह से स्टीम ले सकते हैं। और मैंने ये स्टीम लिया, और बहुत ज़्यादा छींकें आ रही थी। स्टीम कंप्लीट हुई, और अब हम थोड़ा बाहर घूमने जा रहे हैं। बहुत ज़्यादा परेशान हो गई थी। देखो यहाँ पे बारिश, बादल अभी भी छाए हुए हैं, देखो है। पूरे दिन बारिश हुई आज, पूरे दिन बारिश हुई, पूरे दिन। बच्चों के शाम के 7:30 इधर कर दी आरती।
मैं रख देते हैं बर्तन भी धुल के।